नाम कुंवरवीर सिंह है और मैं ग्राम सतवाई का रहने वाला हूँ। मुझे पिछले 6 महीने से खांसी की प्रॉब्लम थी। मैंने अपना चेकअप अलग भी कराया था किसी डॉक्टर से, तो उसमें मेरे गले पे सूजन आई, यानी कि सांस लेने की नली पे सूजन आई। तो मुझे पता चला कि कांता जी ने जियोमित्र क्लिनिक इन्होंने खोला हुआ है। तो उसमें क्या है कि ये डॉक्टरों से अपने ऑनलाइन बात कराते हैं। ऑनलाइन बात कराने के बाद वो लोग राय देते हैं और दवाई बताते हैं। तो मैंने जो है इनके द्वारा वहाँ पे बात करी और बात करने के बाद उन्होंने मुझे जो दवाई बताई, दवाई कांता कुमार जी ने ला के मुझे दी और मैं अब पहले से 90% ठीक हूँ। और मेरे एक दोस्त हैं वीरेंद्र कुमार, जिनका नाम है, वो भी हमारे गांव से ही हैं, तो उनको भी मैंने वहाँ लेके गया मैं, वो अब इस समय पूरे ठीक हैं। तो थैंक यू।